नमस्कार साथियों, जैसा कि आप सबको विदित है, इन दिनों भीषण गर्मी का मौसम चल रहा है। ऐसे मौसम में बेजुबान पक्षियों के लिए बहुत ही विकट समस्या उत्पन्न होती है जल पानी की व्यवस्था के लिए। बेजुबान पक्षियों के प्राण रक्षा के लिए, उनके लिए जल पात्र रखने के लिए जीवन सुरक्षा एवं पर्यावरण रक्षा संस्था के द्वारा प्रतिवर्ष 1100 से अधिक परिंदे विभिन्न स्थानों पर लगाकर उनमें नियमित रूप से जल डाला जाता है। ऐसी व्यवस्था संस्था के द्वारा विगत कई वर्षों से की जा रही है। इसी श्रृंखला में आज हम रैनवाल रोड स्थित पोस्ट ऑफिस कार्यालय एवं आसपास के क्षेत्रों में पक्षियों के लिए परिंदे लगाएंगे और उनमें नियमित रूप से पानी डालने का संकल्प करते हुए इस श्रृंखला को आगे बढ़ाएंगे। आप सबसे निवेदन है कि इस भीषण गर्मियों के मौसम में आप अपने छतों पर बेजुबान पक्षियों के लिए जल पात्र रखें और उनमें नियमित रूप से दाना पानी की व्यवस्था करें।